आज हम सीलिंग फैन इंस्टॉलेशन के बारे में जानकारी लेंगे। सबसे पहले हमने जो फैन खराब था वहाँ से निकाल कर रख दिया। खराब फैन है, इसके बदले में हम नया फैन लगाएंगे। इधर का एक पंखा इस तरह हमने इंस्टॉलेशन फैन का इस तरह हमने इंस्टॉलेशन फैन का कर दिया। इस तरह हमने फैन फिट कर दिया। अब चेक करेंगे घूमता है या नहीं घूमता। ये फैन अभी सही दिशा में घूम रहा है, इसका इंस्टॉलेशन सही हो गया।